इसमें। खैर इतना भी नहीं दिख रहा, वो सर भी नहीं दिख रहा। गाइस देख रहे पूरा व्यू, थोड़ा बादल और पूरा इसलिए आगे का पहाड़ नहीं दिख रहा है। और यहाँ पर खूब सारे घर हैं। वो गाइस स्कूल है सामने की तरफ है, 3 कमरे बस। और वहाँ वो क्या है, गली में खेत है और उससे जाकर आता है गेहूं का मेला जाता है जगह। और देखिए जमीन पूरी पानी से भरी हुई है यहाँ पर, और बारिश बहुत तेज होने लग गई है, उठ नहीं सकता है। और गाइस जल्दी से यहाँ पर उधर की साइड एक और स्कूल है नीचे जाकर, और वहाँ पर एक गाड़ भी आ रही है, उधर की साइड एक घर है। तो ये सब ये है ये गीला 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 इतना सारा है, लेकिन